वेलकम ऑल ऑफ यू टू माय चैनल इजी आईटी एजुकेशन। हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद के सभी लोग मज़े में होंगे। मेरे तरफ से आप सभी लोगों को सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। जैसा कि मैंने पहले बताया कि टैली एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें अपने बिजनेस से रिलेटेड हर चीज़ें मौजूद हैं। हमें जिस चीज़ की यहाँ ज़रूरत होती है, टैली हमें नाउम्मीद नहीं करता है। इस प्रोग्राम में क्या नहीं है, यूं ही टैली आज पूरी दुनिया में हुकूमत नहीं कर रहा है। टैली सारे दिलों में रचा और बसा हुआ है। आज टैली के इस सीरीज में जो बताने जा रहा हूँ वो आज के ज़माने में हर एक इंसान को ज़रूरत है, यानी जो बिजनेस में लगा हुआ है और चाहे वह मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा हो या असेंबलिंग का काम कर रहा हो, उसे इसकी ज़रूरत हर हाल में होती है। तो हमारा आज का टॉपिक है बिल ऑफ मटेरियल्स, BOM, BOM, प्रोडक्शन ऑफ आइटम्स थ्रू रॉ मटेरियल टू फिनिश्ड गुड्स। सामग्री का बिल, BOM, कच्चे माल से तैयार माल तक वस्तुओं का उत्पादन। फिर भी हमने व्यापारिक गतिविधियों पर चर्चा की, जिससे क्रमशः वस्तुएं खरीदी और बेची। उत्पाद में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। एक व्यापारी जो खरीदता है वही बेचता है। लेकिन अब हम विनिर्माण यानी उत्पाद प्रक्रिया की व्याख्या करने जा रहे हैं, जहां उत्पाद बदला जाता है। उदाहरण के लिए हार्डवेयर पर्सनल कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस और सहायक उपकरण खरीदता है। इस प्रकार एक या अधिक कंप्यूटर को असेंबल करने के लिए घटकों के कई उत्पादों का उपभोग किया जा सकता है। उत्पाद या कंप्यूटर को असेंबल करने से लेकर विनिर्माण गतिविधि में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रकार के खर्च भी शामिल हो सकते हैं। घटकों के इनपुट उत्पादों को कच्चा माल कहा जाता है और उत्पादित या इकट्ठे माल को तैयार माल कहा जाता है। Still, we have discussed on trading activities by which purchased the items and sold it respectively. There were no change in product. A trader sells what he buys, but now we are going to explain manufacturing oblique product process where the product is changed. For example, hardware personnel buys input and output devices and accessories of a computer. Thus, many products of components may be consumed to assemble one or more computer. Apart from product or assembling the computer, the manufacturing activity may also involves sorts of direct and indirect expenses. The input to products of components are termed as raw materials, and the produced oblique assembled goods are termed as finished goods. सामग्रियों का बिल, सामग्रियों की सूची बनाए रखने और उत्पादन या संयोजन की लागत को ट्रैक करने के लिए हमें सामग्रियों के प्रवाह और संबंधित लागतों को रिकॉर्ड करने की आवश्यकता है। आमतौर पर असेंबलिंग उद्योग में प्रत्येक तैयार उत्पाद के लिए कच्चे माल या घटकों का एक मानक नुस्खा पूर्व निर्धारित होता है, जिसे स्टॉक आइटम मास्टर यानी सामग्री का बिल, BOM, कहा जाता है, में निर्दिष्ट किया जाता है। BOM किसी अन्य उत्पाद यानी कि तैयार माल के निर्माण या संयोजन के लिए घटकों की एक सूची है। बिल ऑफ मटेरियल्स, to maintain inventory of materials and track the cost of production oblique assembling, we need to record flow of materials and associated cost. Normally in assembling industry, for each finished product, a standard receipt of raw materials oblique components in predetermined, which is specified in the stock item master, termed as bill of materials, BOM.
BOM is a list of components to manufacture assemble another product। डिफ़ॉल्ट रूप से टैली में सामग्री का बिल विकल्प निष्क्रिय रहता है। हम प्रश्न का उत्तर हाँ देकर इस विकल्प को सक्रिय करते हैं। ऐसा करने के लिए बाय डिफ़ॉल्ट बिल ऑफ मटेरियल्स ऑप्शन रिमेन्स इनएक्टिवेटेड इन टैली। वी एक्टिवेट दिस ऑप्शन बाय रिस्पॉन्डिंग येस टू क्वेरी टू डू सो। टैली का गेटवे F12 कॉन्फ़िगर करें। खाते या इन्वेंट्री जानकारी इन्वेंट्री मास्टर गेटवे ऑफ टैली F12 कॉन्फ़िगर अकाउंट्स ऑब्लिक इन्वेंट्री इन्फो इन्वेंट्री मास्टर। स्टॉक आइटम के लिए मानक दरों की अनुमति दें हाँ, और घटक सूची विवरण की अनुमति दें। सामग्री का बिल BOM हाँ। अलाउ स्टैंडर्ड रेट्स फॉर स्टॉक आइटम्स यस। अलाउ कंपोनेंट लिस्ट डिटेल्स बिल ऑफ मटेरियल्स BOM यस। निर्माण ऑब्लिक संयोजन करने वाली इकाई। यहाँ आपके पास तैयार माल को बैच मात्रा दर्ज करें जिसके लिए आप घटकों की सूची दर्ज करना चाहते हैं, यानी कच्चा माल आदि। उदाहरण के लिए यदि आपके पास 20 कंप्यूटरों के उत्पाद या संयोजन के लिए घटकों की सूची है तो यहाँ 20 इनपुट करें। जैसे ही आप प्रोडक्शन या असेंबलिंग यूनिट में प्रवेश करते हैं, कर्सर निचली तालिका में स्तंभ सूची में चला जाता है जहां हम उन घटकों के लिए प्रविष्टियां करने की आवश्यकता होती है जो तैयार माल के उत्पादन या असेंबलिंग में जाते हैं। यूनिट ऑफ मैन्युफैक्चर ऑब्लिक असेंबल। Enter here the batch quantity you have finished goods for which you wish to enter the list of components means raw materials etc. For example, if you have components list for producing assembling 20 nose computer, input here 20 nose. As you enter unit to producing assembling, cursor moves to columnar list at bottom table where we are required to make entries for components that goes into producing assembling finished goods। आइटम वस्तुओं की सूची से कच्चे माल या घटकों का चयन करें। आइटम सेलेक्ट द रॉ मटेरियल कंपोनेंट्स फ्रॉम लिस्ट ऑफ आइटम्स। गोदाम डिफ़ॉल्ट गोदाम का चयन करें जहां से सामान्यतः सामग्री जारी की जाएगी। गोडाउन सेलेक्ट द डिफ़ॉल्ट गोडाउन फ्रॉम वेयर नॉर्मली द मटेरियल वुड बी इशूड। मात्रा तैयार माल के उत्पादन या संयोजन में उपयोग की जाने वाली सामग्रियों की इनपुट मानक मात्रा तालिका के शीर्ष पर निर्दिष्ट की गई है। Quantity input standard quantity of the materials that would be consumed to producing assembling the finished goods are specified at top of the table। निर्दिष्ट तैयार माल के निर्माण के लिए आवश्यक सभी वस्तुओं को इनपुट करें। इनपुट पूरा करने पर कर्सर स्टॉक आइटम मास्टर स्क्रीन पर वापस आ जाएगा। इस प्रकार हम प्रत्येक माल के लिए सामग्री के बिल को परिभाषित कर सकते हैं। Input all the items that are required for manufacturing the specified finished goods। On completing the input, cursor would return to stock item master screen। Thus, we can define bill of materials for each finished goods। ऊपर दी गई प्रक्रियाओं का पालन करने के लिए पहले नीचे दिए गए चरणों का पालन करें। टू फॉलो द एबव गिवन प्रोसीजर्स, फर्स्ट डू एज गिवन स्टेप्स बिलो। नंबर 1, इन्वेंट्री के साथ खाते बनाए रखने के साथ कमोडिटी के विनिर्माण के नाम पर एक नई कंपनी बनाएं। क्रिएट अ न्यू कंपनी इन द नेम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ए कमोडिटी विथ मेंटेन अकाउंट्स विथ इन्वेंट्री। नंबर 2, गेटवे ऑफ टैली के माध्यम से आवश्यक लेजर बनाएं। खातों की जानकारी लेजर बनाएं। क्रिएट द रिक्वायर्ड लेजर्स थ्रू गेटवे ऑफ टैली अकाउंट्स इन्फो लेजर क्रिएट।
Name of ledger, capital account. Under capital account, opening balance 3,50,000 credit. Cash alter under cash in hand. Opening balance 3,50,000 debit. Purchase account under purchase account. Inventory values are affected. Yes. Sales account under sales account. Opening balance nil. Inventory values are affected. Yes. Sundry creditor under sundry creditor. Opening balance nil. Maintain balances bill by bill. Yes. Inventory values are affected. No. Sundry debtor under sundry debtors. Opening balance nil. Maintain balances by bill. Yes. Inventory values are affected. No. Wages account under direct expenses. Opening balance nil. Inventory values are affected. No. Hardware personal direct expenses under direct expenses. Opening balance nil. Inventory values are affected. No. Software personal under direct expenses. Opening balance nil. Inventory values are affected. No. Electricity go down under direct expenses. Opening balance nil. Inventory values are affected. No. Salary to staff under indirect expenses. Inventory values are affected. No. नंबर 3, F11 फीचर्स बटन दबाएं. इन्वेंट्री फीचर्स, एकाधिक गोदाम बनाए रखें. हाँ. प्रेस F11 फीचर्स बटन. इन्वेंट्री फीचर्स, मेंटेन मल्टीपल गोडाउन्स. यस. नंबर 4, टैली का प्रवेश द्वार. इन्वेंट्री जानकारी समूह बनाएं. कच्चा माल, तैयार माल. गेटवे ऑफ टैली, इन्वेंट्री इन्फो, ग्रुप्स क्रिएट. नंबर 1, रॉ मटेरियल. नंबर 2, फिनिश्ड गुड्स. नंबर 5, टैली का गेटवे. इन्वेंट्री जानकारी गोदाम बनाएं. नंबर 1, वेयर हाउस. नंबर 2, शोरूम. गेटवे ऑफ टैली, इन्वेंट्री इन्फो, गोडाउन क्रिएट. नंबर 1, वेयर हाउस. नंबर 2, शोरूम. नंबर 6, टैली का गेटवे. इन्वेंट्री जानकारी, माप की इकाइयाँ, संख्याएँ बनाएं. गेटवे ऑफ टैली, इन्वेंट्री इन्फो, यूनिट्स ऑफ मेजर क्रिएट. नोज. नंबर 7, टैली का प्रवेश द्वार. इन्वेंट्री जानकारी, स्टॉक आइटम बनाएं. गेटवे ऑफ टैली, इन्वेंट्री इन्फो, स्टॉक आइटम्स क्रिएट. नेम ऑफ आइटम्स, ग्रुप, क्वांटिटी, यूनिट, गोडाउन. नेम ऑफ आइटम्स, कैबिनेट. In group, raw materials. Quantity here will be nil, but when you will go in purchase, every item you will purchase 2020. Unit nose, go down warehouse. Motherboard, group raw materials. Quantity nil, unit nose, go down warehouse. Processor, group raw materials. Quantity nil, unit nose, go down warehouse. Like this you add SNPS, RAM, hard disk, CD/DVD writer, keyboard, mouse pad. Under raw materials, quantity nil, unit nose, go down warehouse. In last you will create a name of items, computer. In group, finished goods. Quantity nil, unit nose, go down warehouse. नंबर 8, अब गेटवे ऑफ टैली. खातों की जानकारी, वाउचर प्रकार बनाएं. अब नीचे दिए गए चरणों का पालन करें. नाउ गो टू गेटवे ऑफ टैली. अकाउंट्स इन्फो, वाउचर टाइप्स क्रिएट. नाउ फॉलो द स्टेप्स गिवन एज बिलो. क्रिएशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग जर्नल वाउचर टाइप. In name you type MFG journal. Type of voucher, select here stock journal. ABR means abbreviation. MFG method of voucher numbering automatic. Starting number 1, width of numeric part 0. Prefill with 0 no. Use common narration yes. Narrations for each entry no. Print after saving voucher. You can use yes or no to. Use effective dates for voucher no. नवनिर्मित वाउचर प्रकार आपकी वाउचर प्रविष्टि स्क्रीन में F7 स्टॉक जर्नल बटन के नीचे दिखाई देगा.
यहाँ हम वाउचर प्रकार प्राप्त करने के लिए ALT+7 कुंजी एक साथ दबाते हैं। वाउचर की एक सूची नीचे प्रदर्शित होगी। यहाँ हमें MFG जर्नल का चयन करना होगा। स्क्रीन नीचे की तरह प्रदर्शित होगी। Newly created voucher type would appear under F7 stock journal button in your voucher entry screen. Here we press ALT+7 key simultaneously to get voucher type. A list of vouchers will display at bottom. Here we have to select MFG journal. A screen will display as below. Inventory voucher creation. MFG journal number 1. Manufacturer of materials. Name of product. Select here. Computer. Go down. Warehouse. Quantity 20. Again, name of item. Go down. And cost of components. Here you will select name of items. Every that would be consumed to assemble a computer as a, a list given above. Name of item, go down, quantity, rate, then amount. Also cost of components. You will add here additional cost like hardware personal, software personal, go down rent, go down electricity bill, etc. नंबर 9 गेटवे का टैली का गेटवे अकाउंटिंग वाउचर F9 कच्चे माल की खरीद और बिक्री गेटवे ऑफ टैली अकाउंटिंग वाउचर F9 परचेज एंड परचेज रॉ मटेरियल्स नंबर 10 टैली का गेटवे अकाउंटिंग वाउचर F7 जर्नल ALT F7 MFG जर्नल कंप्यूटर को असेंबल करने के लिए हाँ स्वीकार करें स्टॉक सारांश पर जाएं गेटवे ऑफ टैली अकाउंटिंग वाउचर F7 जर्नल ALT F7 मैन्युफैक्चरिंग जर्नल टू असेंबल द कंप्यूटर एक्सेप्ट यस गो स्टॉक समरी नंबर 11 गेटवे ऑफ टैली अकाउंटिंग वाउचर F7 जर्नल ALT F7 स्टॉक जर्नल कंप्यूटर फर्मवेयर को शोरूम में स्थानांतरित करने के लिए गेटवे ऑफ टैली अकाउंटिंग वाउचर F7 जर्नल ALT+F7 स्टॉक जर्नल to transfer computer firmware to showroom means warehouse to showroom. Thanking you all for listening me patiently. Please like, share, comment and subscribe my channel.